दोस्तों, ये हैरान कर देने वाली घटना है। गांव में खुले घूम रहे कुत्तों ने खूबसूरत मोर पर हमला कर दिया। बेचारा मोर बुरी तरह घायल हो गया है और उसकी हालत नाजुक बनी हुई है। पैरावेट और ग्रामीण मिलकर मोर को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, पर फिर भी मोर की हालत गंभीर बनी हुई है। दोस्तों, ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने राष्ट्रीय पक्षी की सुरक्षा करें। अगर कहीं भी घायल पक्षी दिखे तो तुरंत वन विभाग को सूचना दें या फिर अपने नज़दीकी वेटरिनरी हॉस्पिटल में जाकर उसका ट्रीटमेंट करवाएं। प्रकृति और पशु पक्षियों की रक्षा करना हम सबका कर्तव्य है। सेव बर्ड्स।